देखिए लेटेस्ट एपिसोड्स बिल्कुल एड फ्री। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਚਾਰੀ ਵਿੱਚ ਕੇਸ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜੇ ਮਰ ਜਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਕਚਾਰੀ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਜਾਣਾ ਹੀ ਪਏਗਾ ਮੰਮੀ ਜੀ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇਣੀ ਹੀ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਹੋ ਕੀ ਰਿਹਾ, ਅੱਜ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਿਆ ਮੇਰੇ ਲਈ। ਮੇਰੇ ਤੇ ਆਪ ਕੋ ਸਮਝੋ ਚ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਜੇਕੇ ਸਾਹਿਬ, ਕਿ ਸਭ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਪਿਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕਾ ਯਕੀਨ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਸਭ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੈ, ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਤੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਵਾਰ ਕਰ, ਉਹ ਵੀ ਲੁੱਕ ਕੇ। ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਪਰਦਾਫਾਸ਼ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਖੇਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਬੜਾ ਭਰਾਵਾਂ ਵਾਲਾ ਪਿਆਰ ਦੇਖ ਲਿਆ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਹਾਊਸ 'ਚ, ਤੇ ਹੁਣ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਵਾਲਾ ਵੈਰ ਵੀ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਇਹਦੇ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਕਰਨਾ ਵੀ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਨਾ। ਮੈਰਾ ਹਾਊਸ ਦੇ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਹੀ ਬੜੇ ਵੈਰੀ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਤੇ ਕੰਮੋ ਭੂਆ ਨੇ ਸ਼ਰੀਕ ਵਾਲੀ ਸਕੀਮ ਦਿੱਤੀ, ਤੇ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਲਾਲ ਜੀ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਾਗਜ਼ ਦਿੱਤੇ। ਹੁਣ ਮੈਰਾ ਹਾਊਸ ਦੀਆਂ ਨੀਹਾਂ ਹਿੱਲਣ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਕਿ ਮੈਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹਰਾਮ ਕਰ ਦੂੰਗੀ। ਡਿੱਬੀ, ਜੇਕੇ ਸਾਹਿਬ ਵਾਸਤੇ ਸੂਪ ਬਣਾ ਦੇ, ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਬਣਾਵੀ, ਘੱਟ ਮਿਰਚ ਮਸਾਲਾ ਪਾ ਕੇ। ਹੁਣ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜੇਕੇ ਭਾਜੀ ਦਾ? ਭਾਬੀ ਜੀ, ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਡਾਇਮੰਡ, ਬੁਖਾਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੱਟ ਆ, ਪਰ ਬੀਪੀ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪ ਸਗੋਂ ਫਿਕਰ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇਕੇ ਸਾਹਿਬ ਦਾ। ਤਾਈ ਜੀ, ਖਾਣੇ ਵਿੱਚ ਤੈਨੂੰ ਡਿਨਰ ਦੀ ਪਈ ਹੈ? ਘਰ ਦਾ ਜੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਚਾ, ਜੋ ਖਾਣਾ ਬਣਾ ਲੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਸ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਆਈ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਡਿਨਰ ਬਣਵਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣਵਾ ਲਿਓ, ਗੈਸਟ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਘਰ ਵਿੱਚ। ਗੈਸਟ? ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਗੈਸਟ ਆਉਣੇ ਆ? ਤੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤਾਈ ਜੀ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਕਿੱਥੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ? ਹਰ ਵਾਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ। ਵੈਸੇ ਸੱਚੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਟੈਂਡਰ ਹੱਥੋਂ ਜਾਣ ਕਰਕੇ ਮਹਿਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਖਵਾਉਣ ਜੋਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਤਮੀਜ਼ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਮੋਨ, ਇੱਕ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਟੋਟੇ ਜਾਂ ਟੈਂਡਰ ਜਾਣ ਨਾਲ ਮਹਿਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਤੂੰ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਕੇ ਦੱਸ ਕੌਣ ਆ ਰਿਹਾ। ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਡਾਇਮੰਡ ਭਾਜੀ, ਸਮੋਨ ਦੀ ਮੰਮੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ ਮਾਸੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਇੱਕ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਹੋਏਗਾ। ਸਿਮੋਨ ਦੀ ਮੰਮੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ? ਐਸੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਆਹ ਦੀ? ਹੁਣ ਵਿਆਹ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਵਿਆਹ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਹੋਣਗੇ ਨਾ, ਰਸਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਮਹਿੰਦੀ ਦੀ? ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਹੋਏਗੀ ਮਹਿੰਦੀ ਦੀ ਰਸਮ। ਵੱਡੀ ਭਾਬੀ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਅਜੀਬ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੋਵੇ। ਹੈ ਉਹ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਤਾਂ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਿਮੋਨ ਤੇ ਰੋਕੀ ਦਾ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਵਿਆਹ ਕਰਨ ਦਾ। ਹੁਣ ਵਿਆਹ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਰਸਮਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕੁਝ ਰਿਵਾਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਸਿਰੇ ਚੜਾਉਣੇ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਸ਼ਰਮ ਤੇ ਲਿਆਉਂਦੀ ਤੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਨੂੰ? ਸਿਮੋਨ ਦੀ ਸੱਕੀ ਬਣੀ ਫਿਰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਭੁੱਲ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਇਸ ਘਰ ਦੀ ਧੀ ਹੈ। ਲੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲੀ ਵੱਡੀ ਭਾਬੀ ਜੀ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਘਰ ਦੀ ਨੂੰਹ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਠੋਕਰਾਂ ਖਾ ਕੇ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਾ ਕੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠੀ ਹਾਂ ਮੈਂ। ਜੀ, ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਆ ਸਕਦੀ ਹਾਂ? ਹੁਣ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਆ ਗਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਆ ਜਾਓ। ਮਾਸੀ ਕਿੱਥੇ ਨੇ? ਉਹ ਵੀ ਰਸਤੇ 'ਚ ਨੇ, ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਹੋਣਗੇ। ਆਉਣਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪੈਣਾ ਹੀ ਸੀ। ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਵਿਆਹ ਜੋ ਰੱਖਤਾ ਹੈ ਸਿਮੋਨ ਦਾ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕਰਨ ਲਈ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਮਹਿੰਦੀ ਲਾਉਣ ਆਏ ਹਾਂ। ਨਾਲੇ 2 ਦਿਨ ਤਾਂ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਵਿਆਹ ਨੂੰ, ਨਾਲੇ ਸਾਰੀ ਤਿਆਰੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਹੀ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀਆਂ ਨੇ। ਮੇਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਵੀ ਟਾਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਸਾਡੇ ਘਰ ਦਾ ਮੋਢੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੋਰਾ ਵੀ ਸੰਗ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਵਿਆਹ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੇਤਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜੇਕੇ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹਾਲ ਚਾਲ ਵੀ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ। ਛੱਡੋ ਭਾਬੀ ਜੀ, ਪਿੰਡ ਦਾ ਤਾਂ ਗਹਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਸਿਮੋਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਅਸੀਂ,
उगड़े तो वक्रे होंगे। थोड़ा सोच के बोलो, जिवें दिया गल्लां तुसी कर रहे हो जी उवें दे जवाब असी देन लग गए फिर तुहानू किवें दा लगेगा। ते नाले मिसेज मेहरा, आ तुसी किवें कह सकते हो कि सानू शर्म नहीं आती? शर्म तो पूरे मेहरा परिवार नू आनी चाहिए है। असी कड़ा इदां दा काम कर दिता है हुण? क्यों, मेहरा परिवार वाले ने यह गल नहीं कही कि सिमोन ते रोकी बिना ब्याह करा के इकट्ठे रह रहे ने? चलो छड्डो नीतू जी, है हुण इह गल्लां करन दा किहड़ा कोई फायदा हैगा? तुसीं प्लीज किसी भी गल दा ना गुस्सा ना करो, है नाले जिहड़ा काम करना है वह करो तुसीं, है आ जाओ तुसीं, आ जाओ बैठो। चलो आपां हुण ना मेहंदी दी रस्म शुरू करते हैं, है? हाँ हाँ जरूर, सिमोन आ जा। पर मेहंदी लाउणी किन्ने है? मेहंदी लाउण लई भी कोई बहुत स्पेशल आया इत्थे, एक मिनट रुको। मैं आ गई। भैरवी, मैं ही लगावांगी मेहंदी। नीतू जी, पर तुसी भैरवी नूं किद्दां जानदे हो? अच्छा, ये तुसी जानना चाहते हो? भैरवी साड़ी रिश्तेदार है। रिश्तेदार? पर वो तुहाडी रिश्तेदार किवें हो सकती है? मैं सुनिया जे के मेरा साहब की सेहत ठीक नहीं है। तुसी इदां करो, मेरी रिश्तेदारी का फिक्र करन नालों तुसी उधर ध्यान दो। जे के साहब दे लड़ लगे मैनू कई साल हो गए ने, उन्हां दी सेहत का ख्याल करना जां उन्हां दी हालत दा मैनू चंगी तरह पता है। मैं आपे देख लवांगी, तू बहुतियां सलाहां ना दे। जो काम तू करना ही है वो कर ते जा। कमो, जदों इह मेहंदी ला लवे तां इहदे पैसे दे दवाई। मेरी गल तां सुनो, हुण कोई फायदा नहीं है, हुण कोई गल नहीं सुननी भाभी जी ने तेरी। क्यों, हुण की हो गया इदां दा? ओ जसलीन मेहरा ने, मेहरा हाउस दे मालक, अगे तो कोई भी गल करनी होवे ना सोच समझ के करी। बस भी करो डैमी भाजी, क्यों गल वधा रहे हो तुसी? हैं नीतू जी, वो मेहंदी की रस्म नहीं पूरी करनी है? छड्डो इन्हां गल्लां नूं, हुण मिट्टी पाओ ते रस्म शुरू करो। सिमोन आ जा, भैरवी आ जा, तू भी। की हो रहा है? क्यों मल्हार, सब तेरे सामने ही तो हो रहा है। सिमोन दे मेहंदी लग रही है। वो तो मैनू भी दिसदा पिया, पर क्यों? घर विच ब्याह होने वाला है मल्हार साहब। पर तू सिमोन दे मेहंदी क्यों ला रही है? फिर ये भी समझ ही गए होंगे कि जे ब्याह दियां रस्मां होणगियां ते रिश्तेदार ते दोस्त मित्र ता आउणगे ही ना, ते मेरी तो बहुत नेड़े दी रिश्तेदारी है सिमोन ते सिमोन दे परिवार नाल। वैसे रिश्तेदारी तो थोड़ी भी बहुत खास है रॉकी नाल, तुसी होंगे शामिल ब्याह विच? अजे मेरा कुछ पक्का नहीं पता कि मैं ब्याह दे विच शामिल होवांगा या भी नहीं। रॉकी दा हैगा तां मेरे भरावां वर्गा ही, पर उस दिन मेरी वाइफ का एक बहुत वड्डा दिन, बहुत इंपॉर्टेंट दिन, मेरी वाइफ दी उस दिन रिकॉर्डिंग, ते मैं इन्ना वड्डा दिन छड़ के ब्याह दे विच नहीं आ सकता। गल तां थोड़ी ठीक है, पर वो फंक्शन तां दिन दा है ना, ते ब्याह रात दा है। तुहानू तां ब्याह ते आना ही पएगा मल्हार जी, तुहाडे बिना ब्याह किवें हो जाएगा? मेरे तो बिना ब्याह नहीं होएगा, वो किदां हो सकदा? छड्डो, मैं हुण चलदी हां, बहुत छेती मुलाकात होएगी दोबारा। चलो आंटी चलते हैं। हाँ हाँ, शुभ काम दे विच वैसे भी लोगों के बुरी नज़र लगन का डर लग गया रहिंदा है ना। अज तो वैसे भी तुहाडे आने तो पहला पहला नज़र वटू टंग ही नहीं सके, मौका ही नहीं मिला सानू। हुण तो रब ही बचावे मेरा उस नूं, खरे पता नहीं किदां दे लोगों का पैर पिया है मेरा उस दे विच।
गीत तू ऐसा दिया गल्ला करके ना भैरवी की बेइज्जती कर रही है। ते भैरवी इत्थे साडे नाल आई है, इहदा मतलब कि तू साडी बेइज्जती कर रही है। नाले तैनू तो पता ही है ना मेरा परिवार ते साडा की रिश्ता है, कुड़मचारी है कुड़मचारी। बड़ी गल है आंटी जी, तुहानू रिश्ता जोड़न दी, कुड़मचारी वाला रिश्ता जोड़ता लैंदे, व्याह तो हो लैंदे पहला। ऐदा मतलब तू सानू कुछ समझती नहीं? ना ना आंटी जी, मैं ऐदा कदों क्या, तुसी मेरा परिवार दे होने वाले कुड़म हो। तुसी ऐदा करो, तुसी बैठो, सानू भी तो मौका दिओ सेवा करन दा तुहाडी। मैं तुहाडे लई चाह बना के लैके आनी, ठीक है? नहीं, तुहानू कोई लोड़ नहीं साडे लई चाह बनाउण दी। जिस दिन मेरा इस घर कुछ खाण नू दिल करेगा मैं आप बना लांगी, और दिन खाना भी मेरा अपना होएगा, बनावांगी भी मैं अपने हाथों नाल, ते ओदा खर्चा भी मेरी जेब चो ही होएगा, ते उस दिन ये जायदाद भी मेरी ही होएगी। ये की कह रही है तू? कुछ नहीं, हुण इजाजत दो। चलो आंटी जी। भैरवी, भैरवी गल शुरू की थी, दस के तो जा। मतलब की है इस गल का? की कहना चाहुंदी? सिमोन, तू बोल, तेनू जरूर पता है इस गल का, दस की कह के गई है भैरवी, की मतलब आउंदी है इस गल का? मैनू की पता की कह के गई है? तुहानू कह के गई है, तुसी आप जाके पूछ लो ना उनू। वैसे भी मैनू ब्याह दी तैयारियां करनियां ने, बहुत काम ने, मेरे ब्याह दा चाना मारो पी। चलो कम्मा पुआ। चल मल्हार, छड्ड इहनां नूं, तू इह दस ऑफिस गया सी ना, की चल रहा उत्थे, की खबर है ऑफिस दी? चाचा जी, ऑफिस गया सी मैं, पर खबर कोई चंगी नहीं मिली। जिहड़ियां गल्लां फोन वालियां सी ना, सारियां गल्लां सच ने। इहदा मतलब कोई ना कोई तां है जिहड़ा पर्दे पिछे रह के गंदा खेड खेड रहा, कौन हो सकदा है? अजे तक मैनूं पक्का तो नहीं पता चाचा जी, पर मैनूं एक बंदे उत्ते शक जरूर है। किहदे उत्ते मल्हार? सिमोन ते? सिमोन नहीं चाचा जी, बैर बैर बैर। हाँ जी पापा जी, हुण की हाल है तुहाडा? ਪਹਿਲੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈ ਮੈਨੂੰ। ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਨੀ ਸਾਰੀ ਦੌਲਤ ਵਿੱਚੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਗਈ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚੋਂ ਨਾ ਚਿੜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਚੁੰਝ ਭਰ ਲਈ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? ਜਾਓ ਪਾਪਾ ਜੀ, ਇੰਨੇ ਕੰਜੂਸ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਕੀ ਕਿਹਾ? ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੰਜੂਸ ਲੱਗਦਾ? ਜਸਲੀਨ, ਓ ਡੈਮਰ, ਕੀ ਹੈ ਜੇਕ ਸਾਹਿਬ? ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੀਤ? ਮੈਨੂੰ ਕੰਜੂਸ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਕੰਜੂਸ ਹੀ ਕੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ? ਹੋਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ? ਹੋਰ ਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਕੰਜੂਸ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ। ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਨਾ ਆਪਣੀ ਸਿਹਤ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਯੋਗਾ ਵੀ ਕਰੋਗੇ, ਸੈਰ ਵੀ ਕਰੋਗੇ, ਤੇ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਾਧੇ ਘਾਟੇ ਦੀ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਤੁਸੀਂ, ਦਿਮਾਗ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਬੋਝ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ? ਗੀਤ ਬੇਟਾ, ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਤੇ ਬੋਝ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਤੇ ਹੋਰ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਾਂ ਰੱਖਣਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਨਾ। ਕੋਈ ਹੋਰ ਦੇਖ ਲੇਗਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ ਪਾਪਾ ਜੀ। ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਕੀ ਹੈ, ਮੰਮੀ ਜੀ ਸਾਂਭ ਲੈਣਗੇ ਆਪੇ। ਜਸਮੀਨ ਜੀ, ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੰਭਾਲਣਗੇ? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜਨਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਸਮਝਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਾ ਜਨਾਨੀਆਂ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਮੰਮੀ ਜੀ ਵੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਾਂਭ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਹਾਂ, ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ, ਹੋਰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਨ ਮੰਮੀ ਜੀ, ਪਰ ਜੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਟੋਟਾ ਹੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਵੀ ਗਿਆ ਨਾ, ਮੰਮੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਂਗੂ ਸਿਰ ਫੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰੋਣਗੇ। ਇੱਧਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਪਿਆ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਨਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਨਿਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ। ਪਾਪਾ ਜੀ, ਬਿਮਾਰ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦਾ ਕੁਛ ਦੁਖਦਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦੁਖਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਬਸ ਪੈਸੇ ਦੁਖਦੇ ਨੇ। ਚਲੋ ਉੱਠੋ, ਬਹਾਨੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੇ ਹੁਣ, ਜੇ ਡਿੱਗੋਗੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਂਭ ਲਾਂਗੇ। ਚਲੋ ਕਰੋ ਹਿੰਮਤ।
खुश है हूं। चल कैसे चलना है? लथ भी जा हूं। एक तो लत भी नहीं पी। एक ही होया तेन, एक ही कर रही है। दिसदा नहीं पिया, मेहंदी उतार रही हूं। ते रंग भी इना गूढ़ा चढ़ गया है। ओ तां की होया, तेरे लिए तो सब कुछ चंगी गल है ना, फिर भी तेरा ब्याह होने वाला है। ब्याह मेरा ते हो भी तेरे नाल? कदे भी नहीं हो सकता। ते तू भी अपने मन में कोई भुलेखा ना रखी कि मेरे हाथों से मेहंदी तेरे नाम दी बहुत गूढ़ी चढ़ी है। ते जो कुछ भी असीं कर रहे हैं ना, वो सिर्फ एक स्कीम है। मैनू चंगी तरह पता, ते मैं कोई स्कीम भी नहीं भुलिया, ते ये भी नहीं भुलिया कि ये स्कीम का निशाना कौन है। हाँ, ओ गीत, ओ पेंडू गवार, गीत टोली इस बार मैनू हरा भी नहीं सकती। पर ये काम सानू बहुत ध्यान नाल करना पैना, क्योंकि वो हर बार जितती जाती है। इसे करके तो मैं बिल्कुल भी चंगी नहीं लगती। पहला तो मेरा हाउस में आके मेरी जगह ले ली, तो फिर एक एक करके सारे नू अपनी उंगलियों से नचाउण लग गई, तो फिर वो रियलिटी शो भी जीत लिया, तो हुण गाने की सीडी रिलीज होने जा रही है उहदी। ते रिलीज भी पूरे रौले रप्पे नाल हो रही है। पहला प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो उत्थे भी उहदे अगे पिछे सारे नचते फिरनगे। यही तो मैं देख नहीं सकती, पर हुण जो हो गया ना सो हो गया। हुण मैं उहदा कोई भी काम सिरे नहीं चढ़न देना। पर हुण तां सारी तैयारी हो गई है, हुण किदां रोकणा? वो मैं ते भैरवी ने सोच लिया, असी सोच लिया है कि ब्याह तो बाद गीत अगले दिन दा सूरज नहीं देखेगी। तुसी दोनों उदा को गजित करन लगी हैं? हाँ, ते उस दिन मेरे राह दा रोड़ा साफ हो जाएगा, ते फिर ब्याह दी शाम मैं मल्हार दियां अखां विच अखां पा के उहदे सामने खड़ी होवांगी। हुण तां तेरे कालज ठंड पै जूगी ना। और की, फिर तो मेरा दिल बागो बाग हो जाएगा जब ब्याह वाले मंडप दे विच मेरे ते मल्हार दे फेरे होंगे, सारे लोग साड़ा नाम ले लेके ताड़ियां मारनगे ते साड़ी जोड़ी उत्ते फुल सुट्टनगे। फुल तो जिन्ने मर्जी, फुलां दा घाटा नहीं मैं पैन दिंदा ते फिर पता की होएगा फिर मेरे रस्ते का कोई भी कंडा नहीं बचेगा। फूलों नाल परे रस्ते उत्तों लंघ के मैं मल्हार की दुनिया विच पैर पावांगी, ते उधर वो फूलों नाल भरिया कमरा मेरी उड़ीक करेगा, ते बचे कुछे फुल होणगे उस गीत की चिता ते। वाह सिमोन वाह, फिर बनू गल। कौन है, कौन है उधर? कोई नहीं सिमोन, असी दो में। तुसी दो में इत्थे? की गल सिमोन, असी इत्थे आ नहीं सकते, असी भी तो घर दे विच रहने हैं। हाँ हाँ, क्यों नहीं, बिल्कुल आ सकते हो। अच्छा सिमोन, तेरे हाथों में मेहंदी तो लग गई है, हुण होगी फिर ब्याह की तैयारी? हाँ, हुण जे तुसी दोवां ने साडा दूजा ब्याह कराउण दी सोच ही लई है तां असी भी तैयार हां दोवें जणे। पर एक तैयारी होर करनी है सिमोन, हले शायद जिहड़ी तुसी भुल गए हो। जो तक तुहाडे दोनों का ब्याह नहीं ना हुंदा, तुसी दोनों अड्ड अड्ड रहोगे। की अड्ड अड्ड? हाँ रॉकी, तू अड्ड कमरे च रहेगा, तो सिमोन तू भी अड्ड कमरे च रहेंगी। पर साडा तो यही कमरा है ना, जो तो ब्याह हो जाएगा, ब्याह तो बाद ये कमरा थोड़ा ही होएगा, फिर तुसी इत्थे ही रहना, पर उदो तक तेरा कमरा तेरे पेके घर होएगा। पेके घर? पर मैं उत्थे क्यों जावांगी? किद्दां दी गल्लां कर रही है सिमोन, जे तू तो अपने पेके घर नहीं जाएंगी फिर रोके बरात लैके कित्थे जाएगा? नहीं, इदा नहीं हो सकता, जो कुछ भी होएगा इत्थे मेहरा हाउस विच ही होएगा। वैसे भी
मैं तो तुहानू शुरू तो ही कह रही हूँ कि साडा व्याह हो गया, पर तुसी दोवें पता नहीं क्यों साडे दूजे व्याह दे पिछे पै गए हो। कितें मैनू कोई नुकसान पहुंचाउण दा इरादा तां तेरा? स्टॉप इट सिमोन, जस्ट स्टॉप इट। सानू अपना तमाशा दिखाना ना बंद कर। नाले गीत बारे की कह रही सी तू? तेनू गीत कोलो नुकसान पहुंचने का खतरा है। वो गीत जिन्हों तू बार बार नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, इतों तक इन घरों बहर क्ढन वास्ते तू पूरा जोर ला दिता, उन्हों जानों मारन की कोशिश भी की तू। चल गीत की गल तो एक पास है, तू तो मैनू नहीं छड्या, तू तो मैनू भी कितना नुकसान पहुंचाया ना सिमोन, फिर भी तेनू गीत को डर लग रहा। हाँ ठीक है ना, हूँ जे मैं इन्ना कुछ किया है तो गीत भी तो अपना बदला लैन बारे सोचेगी ही ना। सिमोन थोड़ी जी ना शर्म कर ले। खैर तेरे नाल गल करन दा कोई फायदा ही नहीं, तू बस यह समझ लै कि गीत जिदा कहेगी ना वो तेनू करना पेगा। चल अपने पेके घर वापस चल जा।